आओ तो जी मित्रो जड़ी बुटी रसायण सिंह स्वागत है जी अज जी जानकारी है जी वो कोग है जी मरदाना पावर फिर योग है जी मल संदूर डेढ़ ग्राम लेना है जी लोहे की बसम है जो ये दस ग्राम चाहिए जी सौ पुट्टी बंग बसम दस ग्राम चाहिए इसको कुश्ता गली भी कहते हैं जी और केचुआ पन् ग्राम चाहिए कांच बीज ग्राम दालचीनी पचास ग्राम सिला सूरज तापी पंचास ग्राम और शुद्ध गुजला दस ग्राम और ये सारी चीज़ें लेकर जी इनको ढाई घंटे ख़रल करना है जी आपने ढाई घंटे ख़रल करने के बाद इसको पाँच सौ जी पाँच सौ एम का कैप्सूल भरना है जी इसका एक सुबह दूध के साथ एक शाम को इनमें ज़्यादा खोही लगती है या खुश्की प्रतीत होती है तो दूध और घी का इस्तेमाल करें जी ये जोग बेहतर जोग है जी ताना बावर के लिए ये थोड़ा गर्म तसीर का है जी जो सर्द मजाज वाले बंदे हैं वो इसका सेवन करें जो पतले शरीर वाले बंदे हैं जी वो इसका सेवन ना करें ठीक है जी समग्री एक दफ़ा फिर सुन लें मल संदूर ढाई ग्राम और लोहा वसम दस ग्राम सौ पुटी भंग वसम दस ग्राम केचुआ पचास ग्राम कौच बीज पचास ग्राम दालचीनी पचास ग्राम शिला सूरज तापी चाहिए पचास ग्राम और शुद्ध कुचला दस ग्राम चाहिए जी ठीक है जी ये भाई जो जानकारी रख देने वही बंदे बना सकते हैं जी इसको जो नए नाड़ी हैं वो इसको ना बनाएं ऊंच नीच ना कर बैठे थोड़ा भस्मों का हिसाब किताब है जी इसमें मलसंदूर है जो पक्का चाहिए जी कच्चा नहीं लगेगा ठीक है जी पाँच सौ एम जी का कैप्सूल भरना और दूध के साथ सुबह शाम इस्तेमाल करें जी इसको